This is my new VivoBook from Asus। और सबसे पहले बताना चाहूँगा कि ये जो वीडियो है ये स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैंने एक ख़रीदा है ऑनलाइन। अगर आपको भी ख़रीदना है तो आप लिंक वीडियो के नीचे है, जाके वहाँ से खरीद सकते हो। ठीक है, तो इसको चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले दिखाना चाहूँगा ये बिल्कुल सील पैक है, आप देख सकते हो यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो शायद बिल्कुल सील पैक है। मैंने अभी तक इसको खोला नहीं है, ये पूरा सील पैक है, आप देख सकते हो। यहाँ पर कुछ यहाँ पर दिया गया है, कितना लिया है। इसका प्राइस है 17,990 रुपीज़, मतलब 18,000 के करीब ही है। और इसमें आपको 2GB रैम है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसमें क्या क्या दिया गया है। ठीक है, इसके बाद इसके अंदर देखिए, स्लोगन है यहाँ पर लिखा हुआ है। और ये रहा मेरा जो नोटबुक है, मतलब वीवो बुक है, ये रहा। इसको साइड में रखते हैं और इसके अंदर देखते हैं क्या क्या है। ठीक है, ये कुछ मैनुअल कार्ड दिया गया है। ठीक है, इसमें कौन कौन सा ड्राइवर, और यहाँ पे एक ये ड्राइवर सीडी होगा शायद। ठीक है, इसके साथ आता है एक चार्जर एडाप्टर, में यहाँ पर इसको लगा सकते हैं। यहाँ पर ये रहा, जो है ज़्यादा कुछ नहीं है। इसको हम बंद करते हैं। ये रहा, इसके एक ऊपर से रैपर दिया गया है, देखते हैं कि कैसा है। बहुत ही शाइनी लग रहा है ये। और आसूस का लोगो है, हम देख सकते हो। इधर से ये नॉन रिमूवेबल का इसका है। हाँ, ट्राई करता हूँ दिखाने के लिए। यहाँ पर मेड इन चाइना लिखा हुआ है इसके पीछे जो है। ठीक है, आप जाके ऑनलाइन ले सकते हो, मेरे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि इसमें कौन सा प्रोसेसर है। इसमें सेलन का HDMI पोर्ट भी है, यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर एक ये USB का पोर्ट दिया गया है। और यहाँ पर आपको हेडफोन चाहिए है, एक मेमोरी कार्ड स्लॉट है। ये HDMI का पोर्ट है। इधर एक USB का पोर्ट दिया गया है। ठीक है, इसमें कौन सा है यही मुझे पता नहीं है ये मैं। और यहाँ पर चार्जिंग का स्लॉट दिया गया हुआ है, आप देख सकते हो। हल्का है, 1 kg के, मतलब 1 किलो के ऊपर है, ज़्यादा वेट नहीं है इसका। ठीक है, आई थिंक इसका बैटरी नहीं है, तो इसको एक बार लगा लेते हैं। ठीक है, इसका वेपर निकाल लेते हैं। चलो वीवो बुक ऑन करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आसूस का लोगो और इसका स्लोगन। ये एक्चुअली डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम है। और एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट में एक इधर में आपको एक कैमरा भी मिलेगा, जो आपको देख सकते हैं। तो देख सकते हो आप यहाँ पर ये डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडो 7 है ना, विंडो रन में जाके कुछ जो है बस सही है। दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ऐप मिलता है, एक्चुअली ये आपका डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, तो इसको मैं विंडोज 7 का डालूंगा, या तो विंडो 10 भी डाल सकता हूँ, मे भी, पता नहीं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना मत भूलिए। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मैं फिर मिलता आपसे और एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।